हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम बात करने हैं वर्लपूल की वॉशिंग मशीन बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रही है। ये आप आवाज़ सुन सकते हैं। ये देखिए कितना आवाज़ कर रही है। इसका गियर बॉक्स पूरी तरीके से कट चुका है, जो कि हम आज चेंज करेंगे। तो पल्सेटर इसका खुल नहीं रहा है, बहुत ज़्यादा जाम होने के कारण। तो आज हम पल्सेटर को खोल के निकालेंगे। तो आज आपको हम बताने वाले हैं कि जाम गियर बॉक्स कैसे निकालेंगे। तो हम एक तार की मदद से हम पल्सेटर को तार की मदद से हम खींच लेंगे ऊपर, हल्का से खींच करके टाइट किए रहेंगे। ये देखिए इतना ज़्यादा जाम है कि पल्सेटर निकल नहीं रहा है। हथौड़े से ठोक कर इसको थोड़ा ढीला करके देखेंगे। ये देखिए इतना ज़्यादा जाम है कि पल्सेटर निकलने का नाम नहीं ले रहा है। तो आइए हम पीछे से खोल करके गियर बॉक्स के पास से देखते हैं। हम इसको लिटा लेंगे। ये देखिए ये गियर बॉक्स है जो कि पूरा कट चुका है, अंदर से पूरा ख़राब हो चुका है। इसको चेंज करना है। जाम होने के कारण हमको पूरा पीछे से खोलना पड़ेगा। तो हम सारी पेशों को खोल के उसका नीचे से बेस अलग कर लेंगे। सारी पेज को खोल लेंगे अच्छे से। अब हम बेस को अलग कर लेंगे। बेस को अलग करने के बाद हम गियर बक्सा खोल लेंगे। ये देखिए गियर बॉक्स है, कटने की वजह से देखिए यहाँ पानी रिस रहा है हल्का हल्का। गियर बॉक्स कटने की वजह से पानी रिस रहा है। तो आइए हम पुल्ली को खोल लेते हैं। पुल्ली को खोलने के बाद हम गियर बॉक्स को खोल लेंगे। पहले हम पुल्ली आसानी से खोल लेते हैं। ये देखिए पुल्ली एकदम इजीली निकल गई। अब हम गियर बॉक्स की 6 पेज को खोल लेंगे अच्छे से। ये तो हमको पता है कि गियर बॉक्स एकदम जाम हो गया है। गियर बॉक्स का रॉड इतना ज़्यादा पल्सेटर से पकड़ लिया कि पल्सेटर हिल तक नहीं रहा हल्का सा भी। इसीलिए हम लोग पूरा तोड़ करके गियर बॉक्स निकालेंगे बाहर, क्योंकि गियर बॉक्स तो ख़राब हो गया है और पल्सेटर निकल नहीं रहा, इसीलिए हमको तोड़ना पड़ेगा पूरा। अब छेनी हथौड़े की मदद से हम तोड़ लेंगे गियर बॉक्स को। ये ध्यान रख कर तोड़ना है कि गियर बॉक्स का को लॉक ना टूटे। अगर लॉक टूट जाएगा तो गियर बॉक्स कसने में बहुत दिक्कत करेगा, पानी लीकेज करने लगेगा।
और थोड़ा सा तोड़ लेंगे इसको। ये देखिए कुछ इस तरीके से जाम गियर बॉक्स को तोड़कर निकालना पड़ता है, क्योंकि पल्सेटर के पास से निकलने का कोई सिस्टम ही नहीं बन रहा था, कोई साधन ही नहीं था, बहुत ज़्यादा जाम होने की वजह से। उसका रॉड बहुत ज़्यादा पकड़ लिया पल्सेटर को। देख रहे हैं कैसे टूट टूट कर निकल रहा है बाहर। इसी तरह हम पूरे गियर बॉक्स को तोड़ लेंगे। ये देखिए सारा गियर कट चुका है। अंदर कोई दाता है बड़ी हाथ कम धंधा। अब एक लॉक होता है, उसको हटाने के बाद हल्का तौली से मारेंगे, देखिए निकल जाएगा। हल्के हाथ से मारेंगे हल्का हल्का, पल्सेटर उधर की तरफ फेंक देगा। ये देखिए पल्सेटर हमारा निकल गया। देखिए अभी भी रॉड इतना ज़्यादा जाम है कि पल्सेटर से फंसा हुआ है, रॉड निकलने का नाम ही नहीं ले रहा है, इतना ज़्यादा रॉड जाम हो गया है। ये देखिए ये गियर बॉक्स का रॉड है, जो कि पल्सेटर से इतना ज़्यादा जाम हो गया कि निकलने का नाम ही नहीं ले रहा था, इसीलिए तोड़ कर निकालना पड़ा। ये देखिए पल्सेटर पे हमारा क्रैक हो गया है, तो पल्सेटर और गियर बॉक्स दोनों नया डालना पड़ेगा। देख रहे ऊपर से ही पल्सेटर छिटक के डैमेज हो गया है, पल्सेटर और गियर बॉक्स दोनों ही नया लगाना पड़ेगा। बहुत मॉडल में इजीली तरीके से एकदम निकल जाता है। ये हमारा गियर बॉक्स है, वर्लपुल का छोटा सॉफ्ट वाला।